स्टार हॉस्पिटल से आई हूँ। मेरा नाम साधना चौधरी है और मैं बेबी को बर्पिंग कैसे कराते हैं इसके बारे में आपको बताना आना। तो मिल्क मतलब बेबी को खिला देते हैं उसके बाद बेकार कैसे इसके 3 लोग उधर चले जाओ। एक होता है स्टैंडिंग पोजीशन, बेबी को हम खड़े होकर बर्पिंग दिलाते हैं। जैसे नाक और माउथ मतलब खुला रहे और यहाँ ऐसे ठक करके जब तक बेबी बेकार न देते तब तक ऐसे को हाँ तब तक ऐसे करना है। और एक होता है बैठ सिटिंग पोजीशन, बेबी को ऐसे बैठाएंगे और ऐसे खिसके पाएंगे। ये सिटिंग पोजीशन इससे भी बेकार ले सकता है। इसमें जो बेबी जो दूध होता है वो एडजस्ट हो जाता है उसमें और पाचन एक ऐसे लेट आके टमी टाइम अक्सर मतलब पिलाने के बाद दूध पिलाने के बाद एडजस्ट हो जाता जो एयर है ना पिलाने के बाद बेकार